अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, बूम लोडर का हमने फॉल्ट निकाला है। ये इसका फ्यूल प्रेशर है, रक्ब सेल्फ। ये इसके मसला है रिटर्न वाल में। सेल्फ लगाओ भाई। ये स्टार्टिंग में इधर से वापस आ रहा है, ये नहीं आना चाहिए। ओके ओके शगल मुफ्त बस तुम यूँ खोलो जी अपना। इसमें मसला इसके रिटर्न वाल का है। स्टार्टिंग टाइम में से डीजल वापस आ रहा है और तुसा कढ़िया जेड़ा सेंसर उधर माफी हाँ मैं तुसा भेजांगा ही अवल बनत कैफ शुगर कुल्लो शाइनात। ठीक है फ्रेंड्स, अल्लाह हाफिज़। मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। किसी भी हैवी इक्विपमेंट्स, जनरेटर्स, बसेस में प्रॉब्लम हो आप मुझसे रब्ता करें। ये मुश्किल शहीनात एंड ट्रक्स बसात अनाफ़ी कुल्लो शुगल मालूम मान बसात यूटांग बसात चाइना बसात हाई घर कुल्लो शे। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक माई चैनल। ये लोडर स्टार्ट हो गया जी। इसमें कॉमन रेल के ऊपर रिटर्न वाल आ रहे इसमें मुश्किल था। हाँ ब्रदर क्या शुगर वकाला ना पड़ेगी ना, कम मरेगी। ये भी बराबर हो गया जी। शगल मारो सर। इसके रिटर्न वाल में मसला था जी। माशाल्लाह जी लोडर प्रॉपर स्टार्ट हो गया। जाल टेस्ट इसको मैंने लगाया हुआ था, पहले एक बैटरी पे नहीं होता था। जाल टेस्ट मैंने लगाया हुआ था। दोस्तों किसी भी आपकी मशीन में मसला हो आप हमसे रब्ता करें। ये न्यू हॉलैंड कंपनी का था। मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। हाँ जी उस्ताद जी बराबर है।